बताओ, ये क्या पक्षी है? ये है नील चिड़िया। नील चिड़िया को इंग्लिश में क्या कहते हैं? नील चिड़िया को इंग्लिश में कहते हैं ब्लू जय। ब्लू जय का स्पेलिंग क्या होता है? BLUEJAY, ब्लू जय। बताओ, ये क्या पक्षी है? ये है काकातुआ। काकातुआ को इंग्लिश में क्या कहते हैं? काकातुआ को इंग्लिश में कहते हैं कॉकाटू। कॉकाटू का स्पेलिंग क्या होता है? COCKATOO, कॉकाटू।